हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ कट थ्रॉट फिंच, जो कि एल्बिनो कलर में है मेरे पास। कट थ्रॉट फिंच, और ये मेरे पास 5 पीस हैं फॉर सेल। लोकेशन दिल्ली है। कट थ्रॉट फिंच, एज इसकी लगभग आपका 6 महीना है सबकी। और नेक पर इनके 2 के रेड और बाकी 3 के नेक पर ऑरेंज कलर से कट थ्रॉट है। तो जिसको भी चाहिए प्लीज़ कमेंट करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू।